जब तुम कुछ खाते हो वो तुम्हारी इसोफिगस के जरिए तुम्हारी पेट तक जाता है, लेकिन तुम्हारे लंग्स की तरफ एक अलग रास्ता भी होता है जो ट्रेकिया के नाम से जाना जाता है, और ट्रेकिया सीधा तुम्हारी इसोफिगस के साथ होता है। जब तुम कुछ निगल लेते हो तो तुम्हारा गला का मंसालय ट्रेकिया के ऊपर से होकर गुजर जाता है ताकि खाना उसमें ना जा सके। लेकिन कभी कभी अगर तुम बहुत जल्दी खाते हो तो तुम्हारा गला का मंसालय अपना काम नहीं करता और खाना आपके ट्रेकिया में चला जाता है, which is also known as wrong pipe। अगर आप ये पहले से नहीं जानते थे तो फॉलो करो।